हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले फ्रेंड मैसेज सेटिंग साउंड को कैसे ऑफ कर सकते हैं फ्रेंड्स। जैसे मैं अपने फ़ोन के सेटिंग में आऊँगा फ्रेंड्स, इस तरह फ्रेंड्स ये रहा मेरा साउंड एंड वाइब्रेट का फ्रेंड्स। इसको जैसे मैं ऑन करूँगा इस तरह ऊपर आऊँगा फ्रेंड्स, देख सकते हैं मैंने मैसेज साउंड को ऑन है मेरा, मैं इसको ऑफ करूँगा फ्रेंड्स। जैसे कोई भी मैसेज आता है फ्रेंड्स तो मेरे को दिक्कत होती है फ्रेंड्स, इसी तरह मैं इसको ऑफ कर दे सकता हूँ फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगी होगी तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना। जल्दी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।